अमेरिका इंडिया को अपने फाइटर जेट्स बेचना चाहता है, लेकिन रूस नहीं चाहता कि इंडिया ये जेट खरीदे। अमेरिका ने इंडिया को F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट ऑफर किया, दुनिया का सबसे एडवांस लड़ाकू विमान जो रडार से बचने में माहिर है और सुपर क्रूज स्पीड से उड़ सकता है। लेकिन रूस इसे रोकना चाहता है और इंडिया को दो बड़े ऑफर दिए। एक इंडिया के साथ मिलकर नया MK फाइटर जेट बनाने का प्रस्ताव, जिससे इंडिया को अपनी खुद की फाइटर टेक्नोलॉजी मिलेगी। दूसरा Su-57 स्टेल्थ फाइटर, जिसे इंडिया में ही प्रोड्यूस करने का ऑफर दिया। इससे हजारों नौकरियां और नई टेक्नोलॉजी इंडिया में आएगी। F-35 ज्यादा एडवांस है, लेकिन Su-57 को इंडिया में बनाने का मौका मिलेगा। अब सबसे बड़ा सवाल, इंडिया किसका साथ देगा, अमेरिका या रूस?